અમદાવાદ ખાતે આઈસીએલ ફિનકોપની પાંચ શાખાઓ પૈકી પ્રથમ પ્રાદેશિક કચેરીનું ઉદ્ઘાટન કરવામાં આવ્યું જે શહેરના લોકોને સુલભ અને અનુકૂળ નાણાકીય ઉકેલો પ્રદાન કરવાની તેની પ્રતિબદ્ધતાને વધુ મજબૂત બનાવશે અન્ય પાંચ શાખાઓની પણ સપ્ટેમ્બરમાં શરૂઆત કરવામાં આવશે જેનું ઉદ્ઘાટન ચેરમેન અને મેનેજિંગ ડિરેક્ટર એડવોકેટ કેજી અનિલકુમાર દ્વારા કરવામાં આવશે તેમના અન્ય સ્થળે કાર્ય થકી રિઝર્વ બેન્ક ઓફ ઇન્ડિયા દ્વારા નિર્ધારિત માર્ગદર્શિકામાં સતત પાલનથી અને સમગ્ર ભારત भारत और मध्य पूर्व में ग्राहकों का विश्वास और वफादारी प्राप्त થઈ છે જેથી ગ્રાહકોનો વિશ્વાસ વધુ મજબૂત બને આ એ ہمارا સી એમડી અ ابھی ઇસ પહેલે સાલ મે ઇન્ડિયા ક્યુબર ટ્રેડ કમિશનર કે તરફ સે ગવર્નમેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયા ને અપોઇન્ટ કિયા હે તો લાસ્ટ ફાઇનાન્શિયલ યર મે uska અપોઇન્ટમેન્ટ ہوا હે ગવર્નમેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયા ક્યુબર ટ્રેડ કમિશનર વો અબી એક ગવર્નમેન્ટ એટલે તો Uh, हमारा एक प्राइड मोमेंट है हमारा आई सी एल का सीएमडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से एक नॉमिनेट होके वो क्यूबा ट्रेड कमिश्नर इंडिया क्यूबा ट्रेड कमिश्नर होके अपॉइंट हुआ वो तो सभी लोन प्रोवाइड करता है अहमदाबाद गुजरात में फर्स्ट है पहला ब्रांच है और आज पांच फा, ब्रांच इनाग्रेट करते हैं इसके साथ वो तो, सीजी रोड एंड अदर फोर प्लेस अभी तो इनाग्रेट किया है एंड uh, इसके बारे में बात हमारा uh, बड़ोडा वो सभी एक्सपेंशन करेगा वी हैव ब्रांचेस अभी तक है uh, uh, इस साल पे और पूरा एक्सपेंशन कर रहा है तो so, और कुछ क्वेश्चन पूछे तो मैं बातेंट सी प्रेजेंट इकोनॉमी हमारा कंट्री का अच्छा है आ, और इन्फ्लेशन रेट थोड़ा कम हो गया है अभी अभी रेट भी स्टडी है बट हमारा गोल्ड लोन में हमारा इंटरेस्ट रेट लोएस्ट है नाइन परसेंट से हम स्टार्ट करता हो, दैट इज द लोएस्ट हमारे कंट्री में मिलता है इन्फ्लेशन तो भी स्टडी हो गया है और कल हम बॉम्बे में रीजनल ब्रांच और पांच ब्रांच इनाग्रेट करके हमारा सीएमडी इधर आया है तो कल उधर इनाग्रेट करके इधर आया है तो पूरा नॉर्थ में एक्सपेंशन कर रहा होगी बोला है तो इसमें बहुत जरूर हो रहा है आ, उसका खाली सिंपल एग्जाम्पल आपको कल मिला है आईफोन का प्रोडक्शन हाईएस्ट एक्सपोर्ट इंडिया से हो गया है तो चाइना हमारा अभी देखा है आईफोन पूरा इधर ही प्रोडक्शन कर रहा है ऐसा पूरा प्रोडक्शन इधर आएगा तो इंडिया फाइव ट्रिलियन से जरूर पहुंच जाएगा उसका कुछ डाउट नहीं है तो मेक इन इंडिया प्रोग्राम है ना वो बहुत Uh, चालू से इम्प्लीमेंट किया है